नमस्कार जय जगन्नाथ जमती कि आप देखिपे गोटे 14 प्लस मो पाखे आसी बैकग्लास बहुत डैमेज हो पूरा तो आपको आम बैकग्लास चेंज करवा देखिपे बैकग्लास केते भयंकर डैमेज होती तो आपको आम आज बैकग्लास ओरिजिनल बैकग्लास आम चेंज करवा ठीक अच्छे जदि आप फ्लेक्स वाला बैकग्लास दरकार आम फ्लेक्स वाला भी ओरिजिनल अच्छी विदाउट फ्लेक्स वाला बैकग्लास भी अच्छे आम पाखे तो चलतु स्टार्ट करवा तो मुलाकातों में काली रातों में बातों ही बातों में दिल दे दिया तेरी बातों में देखु जमती कि आप देखिपे ये कौन अवस्था थिला डैमेज थिला एते फोन देखो आपको ठीक से देखा जाउथबो पूरा ओरिजिनल हो जाइए किसी भी प्रॉब्लम हेले आम पाखु नहीं कि आसतु भुवनेश्वर बापुजनगर आई स्टोर को नहीं कि आसतु आम आप फोन पूरा कंप्लीट करके दे पारिबो।